अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सब भाई कैसे ठीक है? तो वैसे ठीक है। मैं आप सब दोस्तों का मेज़बान मोहम्मद शान अली बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। ये बकरे जा रहे हैं लाहौर, माशाल्लाह खसी बकरे हैं माशाल्लाह, बहुत ही अच्छे और टॉप क्लास चीज़ें हैं माशाल्लाह, बहुत ही अच्छी क्वालिटी वाली चीज़ें हैं। सबसे पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें मज़ीद अच्छी वीडियो देखने के लिए। ये देखें माशाल्लाह ज़बरदस्त बकरा जा रहा है माशाल्लाह। कनाडा ये देखें माशाल्लाह, इसकी झालर जैसे बच्चे की झालर हो ना, ऐसी ये कंबल दें माशाल्लाह। अच्छे बकरे जा रहे हैं, सारे के सारे 7 बकरे हैं। ये जा रहे हैं लाहौर मोहम्मद इम्तियाज़ भाई के पास। सबसे पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें मज़ीद अच्छी वीडियो देखने के लिए। बाकी आप सब दोस्तों को चाहिए होंगे ना बकरे लेने चाहिए तो आप ईद के बाद फ़ौरन आ सकते हैं। बकरे अवेलेबल हैं मेरे पास, इंशाल्लाह आपको जितने भी चाहिए मिल जाएंगे। मेरा व्हाट्सअप नंबर 0341 625 7781 034162577781 ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है।